तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पे R15 का जो एक कॉमन प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिल जाएगा चेंज पॉकेट को लेके। यहाँ पे आप लोगों को मैं एक चीज़ आप लोगों को साफ साफ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे जो चेंज पॉकेट है R15 का चेंज पॉकेट यहाँ पे 1700 के ऊपर यहाँ पे कॉस्ट आता है आपको। अगर ये चेंज पॉकेट खराब हो जाए तो इसका चेंज पॉकेट से बहुत तरीके का नॉइस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ये लॉक देखिए, ये लॉक बेंट हो गया है। इस तरह कई सारा बेंट आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो, ये भी एक बैंड देखने को मिलेगा। यहाँ पे जितना भी लॉक है यहाँ पे बीच बीच में यहाँ पे लॉक बैंड हो गया है। इसका जो रीज़न है दोस्तों, यहाँ पे अगर चेंज जब भी यहाँ पे चेंज पकड़े है, जब भी ये चेंज लूज होता है तब आपको क्या करना है, यहाँ पे लोकल मैकेनिक के पास जाते हो और चेंज टाइट करे। तो चेंज टाइट करने के वक्त आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जो डिस्टेंस मेंटेन आपको रखना प्रॉपर दोनों साइड का। यहाँ पे एक साइड का डिस्टेंस यहाँ पे देख सकते हो और दूसरा साइड का जो डिस्टेंस यहाँ पे मार्किंग देखने को मिल जाएगा आपको। यहाँ पे दो मार्क देखने को मिलेगा। ये मार्क के हिसाब से आपको चेन यहाँ पे टाइट करना पड़ेगा और चेन टाइट करने के बाद आपको ल्यूब करना पड़ेगा। ल्यूब अच्छी तरह से करके रखना पड़ेगा, साफ सफाई करके। फिर आपका जो चेन पकड़ या फिर चेन है वो यहाँ पे खराब होने का चांस बहुत ही कम है। तो चेन खराब होने के बाद आपका जो चेंज पॉकेट से दिक्कत आएगा। लेकिन यहाँ पे जो चेंज पॉकेट है बिल्कुल फ्रेश है। लेकिन यहाँ पे मेरा एक गलती की वजह से यहाँ पे चेन जो है चेन यहाँ पे लॉक बेंट हो गया था। यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो, ये बेंट है एक लॉक, यहाँ पे एक है दो बेंट देख सकते हो और 2-3 लॉक आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा कहने का मतलब है कि यहाँ पे चेन बेंट हो गया, फिर भी मेरा जो स्पॉकेट है, दोनों स्पॉकेट रेयर और फ्रंट का जो स्पॉकेट है, स्पॉकेट का जो टेड है यहाँ पे बिल्कुल ओके है। और यहाँ पे जो रान भी ज़्यादा नहीं हुआ, मैं एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे ओडोमीटर का रान देख लीजिए, टोटल रान यहाँ पे 5000 भी नहीं हुआ अभी तक। लेकिन चेंज पॉकेट का जो टेड है बिल्कुल ओके है। चेन यहाँ पे ख़राब हो चुका है, एक मिनट, चेन ख़राब हो चुका है। चेन ख़राब होने की वजह से यहाँ पे जो नॉइस करता रहता है, इसका जो रीज़न है आप लोगों को मैं बता दिया। तो इस तरह आप मेंटेन करके रखोगे तो, और जब भी चेन लूज होने के बाद टाइट कराओगे और टाइट कराने के वक्त आपको ध्यान रखना है दोनों साइड का जो डिस्टेंस है, दोनों साइड का जो यहाँ पे एंगल है बराबर रखना है। फिर आपको यहाँ पे देखना है, चेन मेंटेन करके रखना है, ल्यूब वगैरह करके रखना है। उसके बाद ही आपका जो बस चेन है खराब नहीं होने का और ख़राब होने का चांस बहुत ही कम हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को छोटा सा इन्फॉर्मेशन बताने वाला था, मैं बता दिया। मेरा जो इस चेन के साथ मेरा यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिला, इस प्रॉब्लम की वजह से यहाँ पे चेन जितना भी ल्यूब करके रखता हूँ उसके बाद भी यहाँ पे थोड़ा बहुत नॉइस निकाल के सामने आता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।